teaches on me. So he will teach me somehow. Later, I got the coffee. Krishna signed later. Later, has two parts. In one part, is regarding certain allegations against Home Minister. And second part is Home Minister's direction to the city against his advice to FIRs should be registered in the case of 7th-term MP Devkar, who committed suicide in Mumbai, and Mumbai police should register that case. That was the direction of the Home Minister. Advice of the CP was to the suicide was in Bombay, where Devkar belonged to Dev and Daman, and whatever the case was there regarding Dev and Daman administration, so it should be given to Dev and Daman administrative setup. That was the advice. You are listening. Allegations against Home Minister, which is a serious allegation, is Home Minister has instructed some of the staff members of Bombay Police they should collect 100 crores per month and hand over to him. You see, this particular allegation which CP has mentioned, he also says in his letter, he has briefed Honorable Chief Minister and me too, meaning Sharad Pawar. In his briefing to me and his letter which I read, there is no information about actually collection of money or actually money has been transferred or handed to CM and of CM, Home Minister or his staff. This is the allegation. Regarding CP has mentioned my name, it is true that he met me. And he met me in connection was suppose his transfer, which Government of Maharashtra was going to issue the orders. He discussed with me. And he said, at that time, there was a serious discussion, even today that discussion is serious there, regarding certain issue of Mr. Ambani's residence and certain sensitive material was somewhat near to Ambani's residence in particular vehicle. This vehicle found certain sensitive things. And when Bombay police started investigating and media also started collecting information, one thing
was brought to the notice. The vehicle was in the custody of Vivek Harid, who was an automobile dealer. The vehicle was taken from him by one of the police sub-inspectors, whose name is Wadi. This vehicle was used to keep explosive near the house of Sri Ambani. Then media in Mumbai started collecting information about this Wadi and some other people. Who is Wadi? After getting information, I was told he was police sub-inspector. He was suspended about 16 years back, and recently he was reinstated in service. The decision to reinstate in service was neither taken by CM or Home Minister. It was taken by CP himself. And he was reinstated, and immediately he was given very important sensitive assignment. That was it, it's under arrest now. I don't know the ATSF or the NI, they have investigation. One of the agencies has taken this into arrest. The Chancellor Hiren, who is known, who was assassinated, his wife has made a complaint to the police. The Wadi is responsible for her husband's murder, for death. You can say death, it's a murder. So there is a specific allegation against this officer by this his wife. Then question comes, this happened in the area operation of Mumbai police. Two, it happened, the vehicle which was used by police officer was in the custody of fellow whose assassination has been made. Three, deceased wife has taken the specific name of particular police officer. And when Mr. Commissioner of Police met us, these questions were asked to him. And he suggested we will go in depth and we will investigate. But now, when government took conscious decision to shift him from Bombay
coming straight to the home of God, I think then he made such a wild allegation. Prior to shifting him from Bombay police, in 2 or 3 weeks' time, he never mentioned a single thing, or he never made any allegation against Home Minister. All these allegations, when action was taken against C.P. Bombay, and he was shifted from there to, as per his thinking, less important department. Now for us, he made the allegations. It is a prerogative of the Chief Minister to take appropriate decision. And CM has full authority to take decisions regarding allegations, inquiry about these allegations. So one aspect of allegation is against Home Minister, and second allegations are against C.P. himself. If I ask, I will definitely discuss with CM, and I will suggest that this is very important and sensitive case. Allegation is made by police authority of Mumbai against Home Minister, and also there was a series of lapses which was brought to the notice of media by certain sections by Bombay police, which affect the reputation of Bombay police too. So I honestly feel there has to be in-depth inquiry. Inquiry should be made by such officer or such a person who enjoy full respect in the police administration and at public at large. I am going to suggest, I don't know my suggestion about the gentleman whom I am going to suggest, whether he will accept. I have not discussed with him. But my suggestion to the Chief Minister, he should offer Julius Ribeiro, former police chief of Maharashtra, Bombay, and also contributed a lot for Indian police. Mr. Ribeiro's reputation is very, very high. And if he accepts this responsibility, the truth will come, and definitely public at large will start believing the police and Bombay police particularly. Now if you want to ask anything, certainly you got anything. Sir, क्या सरकार को किसी तरह का खतरा है, क्योंकि बीजेपी ने इसमें अवसर निकाल लिया, आक्रामक है, क्या सरकार को खतरा है? बात ऐसी है कि ये होने के बाद, जहाँ तक मुझे मालूम है, तो मुख्यमंत्री ये इशू सीरियस ले रहे थे, ये मैं जानता था, और इस बारे में जो कुछ कदम उठाने की आवश्यकता थी, वो आवश्यकता पर अमल करने की तैयारी उनकी थी। इसी समय हमने ये देखा कि प्रतिपक्ष के नेता दिल्ली में आकर जाने के बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ले ली, उन्होंने डिमांड किया। मैं ये समझ सकता हूँ कि लीडर ऑफ द अपोजिशन की ये जिम्मेदारी है, और इसलिए उन्होंने इस तरह की डिमांड की होगी, तो भाई कोई इनको
कोई इल्जाम नहीं लगाना चाहता, ये उनका अधिकार है, ठीक है, उन्होंने किया। मगर जहाँ तक सरकार की सैलरी है, सरकार के सैलरी के ऊपर इसका कोई असर नहीं होगा, क्योंकि गवर्नमेंट इज रियली रियली सीरियस एंड गवर्नमेंट इज फुल्ली अवेयर कि ऑल दीज एलिगेशन इन फॉर्म ऑफ लेटर रिटन बाय फॉर्मर सीपी, दीज एलिगेशन हैज बीन रेज बाय हिम व्हेन ही वाज शिफ्टेड फ्रॉम इम्पोर्टेंट पोस्ट टू अनइम्पोर्टेंट। गृह मंत्री रहते हुए जो जांच आपने सजेस्ट की है वो फ्री एंड फेयर होगी और अपोजिशन उस बात को एक्सेप्ट करेगा? बात ऐसी कि उनका इस्तीफा लेना ये इस बारे में ये डिसीजन देखने की मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी है, वो लेंगे, हमसे बात करने के बाद लेंगे, हम इस पर डिस्कस करेंगे। मैं अभी आगरा से आया हूँ, मैंने किसी के साथ बात भी नहीं की, जरूर ये सब और इसका इन्फॉर्मेशन देखने के बाद जो दो तीन अल्टरनेटिव हमारे सामने आ सकते हैं, इसे आप जो कहते हैं ये भी आ सकता है, मगर ऐसी बात हमने कही नहीं अभी तक की। पवार साहब बैठक करने वाले दिल्ली में, आप लोग क्या शाम को बैठक करेंगे शिवसेना के साथ दूसरी पार्टियों के साथ? नहीं नहीं, कोई बैठक बैठक नहीं, मुझे मिलने के लिए मेरे स्टेट के पार्टी चीफ और जहाँ के हमारे लीडरशिप पार्टी के नेता आने वाले हैं। आज शाम को बैठक करेंगे आप लोग साथ में? आज या कल सुबह बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस करिए, इस्तीफा मांग रही है, कह रही इस्तीफा दे दें। ठीक है, उनकी जिम्मेदारी इस्तीफा मांगे। सर आपको लगता है अनिल देशमुख के रहते हुए मतलब जो ये इंक्वायरी है ये फेयर हो सकता है क्या, क्योंकि उनके ऊपर भी आरोप है? बात ऐसी है कि मैंने जिस व्यक्ति का नाम सजेस्ट किया है इंक्वायरी के लिए, इन्होंने इसका स्वीकार किया तो कोई इनके रास्ते में आ नहीं सकता, सच्चाई सामने आ सकती। सर इस घटना के बाद आपके सहयोगी जो दल है चाहे कांग्रेस हो शिवसेना हो उनका रुख क्या है? जाहिर है बातचीत 24 घंटों में हुई होगी। मैंने किसी से बात नहीं की, सबसे बड़ा सवाल है, शिवसेना से बात नहीं की, मैंने इनसे बात नहीं की, मैंने सीएम साहब से खाली बात की यहाँ आते समय कि इस बारे में हमारा व्यू है आपको बताएंगे। क्या बातचीत हुई है? क्या बातचीत हुई है सीएम साहब के साथ? क्या बातचीत हुई है उद्धव जी के साथ? आपकी क्या बातचीत हुई है? एक मिनट, सिर्फ ये बात क्या हुई इतनी हुई? सर सवाल है, परमवीर सिंह इस तरीके का आरोप क्यों लगा रहे हैं सर? क्या ऐसी वजह है कि वो इतने गंभीर आरोप लगा रहे हैं? सीधी बात है कि ये उन्होंने कल आरोप लगाए, इससे पहले उन्होंने लगाए ये भी बता सकते हैं सामने। दूसरी ये जो उन्होंने इंसिडेंस कहा, एक तो पिछले महीने का या कल से 16 तारीख का, तो 17, 18, 19 ये दो तीन दिनों में इन बारे में उन्होंने क्या नहीं कहा, कुछ नहीं कहा। सडनली जब उनको पता लगा कि उनको मुंबई पुलिस से हटाकर सोमवार को जाना होगा, तब शायद ये बात उन्होंने सामने सर। क्या आप चाहेंगे कि कोई तटस्थ एजेंसी सीबीआई जैसी कोई केंद्रीय एजेंसी इस मामले की जांच करे, क्योंकि आरोप पुलिस के एक बड़े अधिकारी सरकार के एक बड़े मंत्री पर लगा रहे हैं? इसीलिए मैंने जो नाम सजेस्ट किया है इन सभी के ऊपर है। आपको लग रहा है सरकार गिराने की कोशिश हो रही है इन एजेंसियों के माध्यम से, आपका आरोप है? सरकार गिराने की कोशिश होगी या नहीं मुझे मालूम है, सरकार का इसमें कोई असर नहीं होगा ये मुझे मालूम है। ये सरकार को इससे एक डी सेवलिसी तैयार करने की कोशिश हो सकती है, मगर इससे कुछ होगा। सवाल उठाया है रविशंकर प्रसाद ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि इन व्हाट कैपेसिटी शरद पवार वॉज बीइंग ब्रीफ्ड बाय सीपी, ही इज नॉट पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट। रविशंकर प्रसाद ने कहा इस लेटर पे ही कि सीपी परमवीर सिंह क्यों शरद पवार को ब्रीफ करने की बात की गई, इन व्हाट कैपेसिटी पूछिए ना,
पवार सर मेरा सवाल है उद्धव ठाकरे की तरफ से अगर आपको अनिल देशमुख के इस्तीफा लेने की बात या हटाने का प्रस्ताव आता है तो आप तैयार होंगे? सिंपल ये बात है, ये हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है सर, विल द पार्टी टेक इट्स ओन डिसीजन? क्वेश्चन है, इस बारे में सीएम साहब का सलाह जरूर लेंगे, हमारे पार्टी चीफ सेठ के उनका सलाह देंगे, हमारे रजिस्ट्रेशन पार्टी के नेता उनकी सलाह देंगे और जो कुछ कहना है देशमुख जी को वो भी इस बारे में उनका सुनना, ये भी हमारा मतलब है। और ये सब करने के बाद आगे क्या करना हम मिलकर तय करेंगे, कल तक करेंगे। सर, इस कॉन्ट्रोवर्सी में आपको लगता है कि महाराष्ट्र सरकार बदनाम हुई है, गंभीर आरोप लगे, कहीं ना कहीं एक सवाल उठ गया सरकार के कामकाज के तरीके पर? नहीं, बात ऐसी है कि ये डेलीगेशन किया है कि कैसे किया, इस बारे में मैं कोई अभिभाषण नहीं करना चाहता हूँ, मगर ये बात साफ है कि जो एलिगेशन किए है इससे पहले क्यों नहीं किया, इससे पहले क्यों नहीं बात की है? अभी क्या वाजे की जांच परमवीर सिंह तक जाएगी, इसलिए परमवीर सिंह ने ऐसे आरोप किया? आपको क्या लगता है ये पूरा मामला देखते हुए वाजे तक वाजे की जांच जाएगी परमवीर सिंह तक? ये मैं नहीं कह सकता हूँ, मगर ये मुझे बताया गया कि वाजे को रीइंस्टेट करने में कुछ इनिशिएटिव इसलिए जिन लोगों ने लिए, इसमें एक सीसी का नाम है, वहाँ जो कमेटी थी ये कमेटी फिर कर रहे थे एक सी, तो 16 साल के बाद वाजे को सर्विस में लाने में कुछ न कुछ इसमें हिस्सा उनका है और आने के बाद उनको सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट सेंसिटिव जॉब दिया, वो भी काम उनसे हुआ है। पवार साहब, आपसे अनिल देशमुख दो दिन पहले दिल्ली में जब घर पे मिले थे तो आपने उनको ये कहा था कि कुछ शिकायतें आपकी आ रही हैं, क्या ऐसे कहा था? ऐसे कहा तो खबरें हैं कभी मुझे मालूम नहीं। साहब ने कुछ कहा था इसके बारे में, ये बात सच है, बाकी किसी ने नहीं कहा। पवार साहब, सर आप कह रहे हैं कि परमवीर जिम्मेदार है वाजे को वापस सर्विस में लाने के लिए, लेकिन सवाल ये है कि क्या गृह मंत्री के पास कोई फाइल नहीं पहुंचती गृह मंत्री के नॉलेज में? सर सुन लीजिए, गृह मंत्री के नॉलेज में क्या सवाल नहीं होता? सवाल ये भी है क्योंकि शिव सैनिक थे वाजे, शिवसेना में थे, नेता विपक्ष ने आरोप लगाया है कि खुद उद्धव ठाकरे ने उनको वापस सर्विस में लेने के लिए पैरवी की थी, वकालत की थी, उंगली तो जहां तक मुझे बताया गया इसमें गवर्नमेंट ने यानी आइजर होम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर इनका उनको री इंस्टेट करने में कोई रोल नहीं है। तो फिर उनका रोल क्या है? गृह मंत्री सब इंस्पेक्टर के अपॉइंटमेंट करते हैं। पवार साहब, ये जो घटना घटी है लेटर पर, 5 साल सरकार चल जाएगी महाराष्ट्र में, ये कोई तकलीफ नहीं दिखाई दी। सर, जिस प्रकार से परमवीर सिंह ने ये लेटर लिखने की घटना घटी है, क्या आपको लगता है कुछ राजनीतिक हवा उसको मिली है और उसके चलते परमवीर सिंह ने ये लेटर लिखा है? मालूम नहीं, मेरे पास कोई इस बात का सबूत नहीं है, मगर मैंने सुना दिल्ली में आकर गए थे जो भूतपूर्व चीफ मिनिस्टर, ये भी दिल्ली में आकर गए थे, कुछ लोगों से बात की थी, उनका वो अधिकार है, मैं नाम नहीं कह सकता, और इसके बाद वहाँ एजुकेशन शुरू हो गई। पवार साहब, ये भले कहा जाए कि महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं, लेकिन दबी जुबान या खुली जुबान ये कहते हैं कि सारी पावर पवार साहब के पास है जो दिल्ली से फैसला लेते हैं। पवार साहब ने क्या फैसला लिया है कि पवार साहब सारे फैसले लेते हैं महाराष्ट्र के? आपका फैसला क्या है? मुझे कोई अधिकार नहीं, मैं कुछ फैसला लेता नहीं, पूछे तो सलाह देता है, नहीं पूछे तो नहीं देता। पवार साहब, आपने महाराष्ट्र का नेतृत्व किया है, 100 करोड़ रुपए हर महीने की उगाही, क्या कभी पहले आपने सुना? क्या ऐसा हो सकता है कि अगर ये ऐसा आरोप लग रहा है तो उसमें कोई भूमिका नहीं? किसी सीनियर ऑफिसर एक ऑफिसर को पूछेगी तो हंसेगी, 100 करोड़ हर महीने की बात कहने के बाद। तो कितने मिलते हैं सर?
मालूम नहीं आपका क्या एसोसिएशन है, इस इलेक्शन में आपका कोई इंस्टॉलमेंट होगा, कोई एसोसिएशन होगा, तो आप मुझे इन्फॉर्मेशन दे दो। पहले सचिन वाजी को शिवसेना से लिंक किया जा रहा था, और परमवीर सिंह ने जो चिट्ठी लिखी है उसमें अनिल देशमुख का नाम ले लिया। ऐसी स्थिति क्यों बन रही है कि बार बार घूम करके सरकार के ऊपर ही सब कुछ आ रहा है? बात ऐसी है कि जो सीपी के बारे में कुछ कदम उठाए शायद उनको फसल नहीं होगी, शायद दुखी होगी, और ये जिम्मेदारी अपने सिर पर नहीं आनी चाहिए। इस बारे में डाइवर्सन की क्या चीजें होती है? सर आपने कहा अनिल देशमुख के जो रेजिग्नेशन है उसका भी एक ऑल्टरनेटिव ओपन है, क्या क्या ऑप्शन है सर? क्योंकि बीजेपी ये कह रही है कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी नहीं हो पाएगी जब तक होम मिनिस्टर अनिल देशमुख रहेंगे, इस पे क्या? मैंने कहा है कि हम जिस व्यक्ति का नाम दे रहे हैं वो इंडिपेंडेंट के सच्चे से हमारा भरोसा है। एक जहाँ तक मेरे पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट, वहाँ तक मेरे लीडरशिप पार्टी के नेता, इन सबों के साथ हम कल बैठकर बात कर सकते हैं। कोई भी अल्टरनेटिव मुझे मालूम है जो कुछ निकलेगा उस लाइन पर हम आगे जा सकते हैं। सर और साहब दो शब्द, दो प्रश्न मराठी और साहब बात ऐसी कि उन्होंने कई लोगों के साथ बात की होगी, मेरे पास कोई खास सबूत नहीं है, मगर मैं ये समझ सकता हूँ कि प्रतिपक्ष के नेता ने इसे कुछ इल्जाम लगाए तो उनका फर्ज है, उनका अधिकार है, इससे हम सीरियसली लेते हैं। फैसला कब तक हो जाएगा सर? कब तक फैसला हो जाएगा देशमुख पे? मुझे लगता है कल या परसों हम बैठेंगे, कल ही बैठेंगे, कल डिसाइड कर देंगे कल, हाँ क्योंकि आने के बाद बैठेंगे। सर एक मराठी क्या होगा सर? सर कि इसमें बेटिंग का भी एंगल है और उसमें मंत्री और पुलिस अफसर भी इसमें इन्वॉल्व है। नीतीश ने भी अभी एक ट्वीट किया है जिसमें पुलिस अफसर इन्वॉल्व है बड़े लेवल पे, वजह के मार्फत ये पूरा किया जा रहा था। क्या बेटिंग का भी इसमें एंगल है? मुझे मैंने सुना है बेटिंग का, इसमें दो एंट्री जो है, एक सीपी ने किए हुए एलिगेशन एंड बी ये देलकर देलकर की आत्महत्या, ये दो इश्यूज इसमें है। सीपी ने अपने लेटर में लिखा है कि देलकर के इशू पर मेरे ऊपर दबाव आया कि यहाँ केस एफ आई आर करे। भाई 7 बार में एंट्री होता है जिसकी आत्महत्या मुंबई शहर में होती है, इसको कॉग्निशन पुलिस को देना पड़ता है, नहीं देना ये ठीक नहीं है। और इस बारे में कुछ कहा होगा ये तो इसमें मुझे कोई गलती लगती है। सर जब परमवीर आपसे मिले थे क्या क्या बातें हुई थी आप दोनों के बीच? वैसे उन्होंने बताया कि भाई मुझे जो कुछ शिफ्टिंग की बात हो रही है मेरे ऊपर अन्याय हो रहा है। अनिल देशमुख द्वारा कुछ भी चर्चा नहीं की उन्होंने आपसे? परमवीर जब आपसे मिले उन्होंने ये बात कही कि मेरे डिपार्टमेंट में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस होता था, इतना कहा था। सर इज इट putting a bad reputation to the party that the home minister has been given an allegation? इस पे सच्चाई क्या है? ये बाहर आने के बाद होगा आज नहीं। And do you think that he should withdraw from the party, from the post till the time he's in? I have already said, I have already said. Sir, मराठी प्रश्न घ्याल का नाही। Thank you, sir. Thank you so much. Sir, आज है कोई मीटिंग नहीं तो जाए? सर कोई मीटिंग है क्या शाम को? तो भी आप एनसीपी चीफ शरद पवार की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे थे, और इस दौरान उन्होंने परमवीर पर सवाल खड़े किए और कहा कि अभी तक परमवीर चुप क्यों थे? तबादले के बाद ही परमवीर ने आरोप क्यों लगाए? साथ ही ये भी कहा कि गृह मंत्री के इस्तीफे पर सीएम विचार करेंगे, हम हर तरीके की जांच के लिए पूरी तरह से तैयार है और इस्तीफे पर फैसला सीएम को ही लेना है। सरकार को स्थिर करने की कोशिश की जा रही है लेकिन कितनी भी कोशिश कर ले सरकार नहीं गिरेगी, महाराष्ट्र सरकार में कोई सियासी संकट नहीं है, शरद पवार की ओर से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा गया। फिलहाल इसी बड़ी खबर के साथ वक्त एक छोटे से ब्रेक का, फौरन हाजिर होंगे, आप बने रहिए।